कशिश, तुमने मेरी कंप्लेंट क्यों करी प्रिंसिपल मैम से? मैम आपने मेरी कंप्लेंट क्यों करी थी? मेरे पेरेंट्स से। तुम्हें टीचर से बात करने की तमीज नहीं है? आपको स्टूडेंट से बात करने की तमीज नहीं है? टीचर्स को इज्जत दिया करो। टीचर्स इज्जत के काबिल भी तो हो। बस जवाब देने में सबसे आगे और पढ़ाई करने में सबसे ज्यादा पीछे। आप भी तो बच्चों को मारने में आगे हो और पढ़ाने में सबसे पीछे। और तुम कभी भी मॉनिटर की बात क्यों नहीं सुनती? मेरे पेरेंट्स पढ़ने के लिए भेजते हैं, मॉनिटर्स की बातें सुनने के लिए नहीं।